जहाँ से गंगा बहती है, मस्तक पर चंद्रमा है। प्रकृति की हर रचना में बस भोले का ही समा है। पेड़ों की हरियाली में, नदियों की लहरों में, पर्वत की ऊंचाई में, पवन की सरगम में, जो मौन में सृष्टि सुनता है वो शिव है। जो नष्ट कर सृजन करता है वो शिव है। क्या कभी आपने सोचा है कि क्यों भोलेनाथ ने स्वर्ग नहीं चुना? क्यों उन्होंने कैलाश जैसी ठंडी, शांत, वीरान जगह को अपना घर बनाया? क्योंकि शिव केवल एक देवता नहीं है, वो स्वयं प्रकृति है। हर झरने की सरगम में, हर पेड़ की छाया में, हर चुप्पी की गहराई में भोलेनाथ बसे हैं। उनकी जटाओं से बहती गंगा हमें याद दिलाती है कि जल कितना पवित्र है। मस्तक पर चमकता चंद्रमा बताता है कि शांति में भी शक्ति होती है। और गले का वो विषधारी नाग सीख देता है, डर को गले लगाओ तभी तुम मुक्त हो। भोलेनाथ के पास ना सिंहासन है, ना सोने का मुकुट। उनका वस्त्र बागंबर है और आसन व्याघ्र चर्म, क्योंकि शिव राजसी नहीं, प्राकृतिक है। वे हर उस चीज से जुड़ते हैं जिसे दुनिया अनदेखा कर देती है। उनका वाहन नंदी, किसान का साथी। उनके हाथ में डमरू, ध्वनि और मौन का मेल। वो नृत्य करते हैं, लेकिन तब जब सृष्टि थम जाती है। वो तब करते हैं, लेकिन तब जब संसार अशांत होता है। हर बार जब कोई पेड़ कटता है, हर बार जब कोई नदी सूखती है, भोलेनाथ का मौन थोड़ा और गहरा हो जाता है, क्योंकि वो केवल पूजे नहीं जाते, वो महसूस किए जाते हैं। हर उस जगह जहां प्रकृति अब भी जीवित है। शिवरात्रि पर हम बेलपत्र चढ़ाते हैं, धतूरा, आख, जंगली फूल। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं प्रकृति ही पूजा है। मंदिर की मूर्ति से पहले प्रकृति की रक्षा करना, यही सच्चा शिव धर्म है। भोलेनाथ अकेले नहीं रहते, बल्कि वो एकत्व में जीते हैं, वन्य जीवों के साथ, नदियों के साथ, चट्टानों के साथ। उनकी आंखें बंद होती हैं, पर भीतर सब कुछ देखते हैं, क्योंकि जो प्रकृति से जुड़ा है वो सब जानता है और फिर भी मौन रहता है। इसलिए अगली बार जब आप पहाड़ों की ओर जाएं, या किसी नदी के किनारे बैठें, या किसी पेड़ की छांव में ठहरे, तो आंखें बंद कीजिए। शायद वहां कहीं भोलेनाथ की मौन मौजूदगी आपको महसूस हो। शिव केवल त्रिनेत्रधारी देव नहीं है, वो हर उस धड़कन में है जो प्रकृति के साथ धड़कती है, हर उस श्वास में है जो पेड़ों से मिलती है, और हर उस आत्मा में है जो मौन में भी प्रेम करना जानती है। पर्वत की ऊंचाई में, पवन की सरगम में, जो मौन में सृष्टि सुनता है वो शिव है। जो नष्ट कर सृजन करता है वो शिव है। धरती की धड़कन है, अंबर की शांति है, प्रकृति की कारक्षक भोले की भांति है। धरती की धड़कन है, अंबर की शांति है, प्रकृति की कारक्षक भोले की भांति है। जो मौन में सृष्टि सुनता है वो शिव है। जो नष्ट कर सृजन करता है वो शिव है। धरती की धड़कन है, अंबर की शांति है, प्रकृति का रक्षक भोले की भांति है।